Hello students, it is Ajaz Sir's Maths Academy and I am Ansar Sir. We are studying chapter number 6, Life Processes. And in Life Processes, today we are going to study Ascent of Sap. See, our today's topic is Ascent of Sap. 1 minute. Today's topic is Ascent of Sap. What is sap? Water plus minerals is called sap. And ascent is ascending order. Ascent to ascend means to go up. So ascent of sap means rise of water and minerals. Rise of water through Poseidon. Water and minerals. Rise of water and minerals through xylem. And you have already studied what xylem is and what phloem is. So xylem is a bundle of small thin tubes which carry the water upwards. So ascent of sap can be divided, this topic can be subdivided into two subtopics. And number one is root pressure. The first one is root pressure. Let us now see what root pressure is. Suppose this is a small plant, these are the roots, this is the ground level and this is the root of a plant, there are other roots also, this is the root hair. This is the root hair, and in the surrounding of this root hair there are water drops. It is surrounded by water drops and soil particles. So this root hair is surrounded by soil particles as well as water molecules. The concentration of salts is greater in the root hair and water is outside, so there will be osmosis. Let us draw a bigger picture so that things become clearer. This is the stem of a plant. And this is the root hair. Root hair. And here are water droplets. H2O, H2O, H2O. H2O. And see that the root hair and the other roots and the other part of the root has a number of cells. There are a large number of cells. So there are a large number of cells. We call them cell number 1. These are the cortical cells. These cells here are the cells of the cortex. And there will be xylem here. It's xylem. See, try to understand. The root hair is surrounded by water molecules. These water molecules will enter the cells of the root hair. This is cell number 1. Cell number 1 will absorb water because the concentration of salt is higher. The amount of salt is higher in cell number 1. And in the surrounding region, salt is low, water is high. So there will be osmosis. What is osmosis? Movement of a liquid from a region of higher concentration to a region of lower concentration. Here,
Here in cell number 1, the concentration of water is less and the concentration of salt is more. So it will absorb water. Water will move from outside into cell number 1. When cell number 1 absorbs water, it becomes swollen. Cell number 1 mein jab pani jayega to cell number 1 phool jayega. Cell number 1 will get swollen and it will exert pressure on the surrounding cells. What will the surrounding cells do? They, according to Newton's third law of motion, to every action there is an equal and opposite reaction. So when cell number 1 absorbs water and it swells up, it will exert pressure on the nearby surrounding cells. The surrounding cells also, the other cells also will exert pressure on cell number 1. And due to that pressure, water will move from cell number 1 to cell number 2. Water will go into cell number 2 due to pressure exerted by other cells on cell number 1. Now, water has gone into cell number 2. The same thing will happen in cell number 2 also. What will happen? Cell number 2 will swell up due to water. It will become turgid. T-U-R-G-I-D. Turgid means swollen. It will become swollen because of water that it has absorbed, that has entered. Cell number 2 has not absorbed water. Water has itself gone into cell number 2. Why? Because there was heavy pressure on cell number 1. The pressure was exerted by other cells on cell number 1. And because of that pressure, cell number 1 pushed water into cell number 2. Then what happened? Cell number 2 also got swollen. Cell number 2 bhi phool gaya. It started exerting pressure on the nearby cells. The nearby cells also exerted pressure on cell number 2. And due to that, water entered from cell number 2 to cell number 3. Cell number 2 exerted pressure on water and pushed the water into cell number 3. Cell number 3 also will swell up and it will exert pressure on the surrounding cells. Surrounding cells will exert reaction pressure on cell number 3 and water will move into cell number 4. Then water will go into cell number 5. In this way, the water will reach the water will travel through the cortical cells, cortex. जब हम कोई radish खाते हैं, मूली खाते हैं, मूली अगर एक दो दिन पुरानी मूली है, बासी होगी, stale होगी, if the radish has become stale or it was outside the refrigerator for 1 or 2 days, what happens? We can peel its outer layer off. हम वो मूली की बाहर की चमड़ी से खींच के निकाल सकते हैं. जैसे बहुत से लोग वो एवर यूथ क्रीम लगाते हैं और उसके छिलके निकालते हैं स्किन से फेयरनेस के लिए, वैसे ही अगर मूली पुरानी हो जाए, द रेडिश बिकम्स ओल्ड, हम उसके बाहर की चमड़ी गोल खींच के निकाल सकते हैं. एक्चुअली वो कॉर्टेक्स होता है. सेंटर में देखेंगे अगर उसके, तो देयर इज जाइलम. व्हाट इज जाइलम? जाइलम इज अ बंडल ऑफ पाइप्स, एक के ऊपर रखे हुए, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक. जाइलम वेसल्स होते हैं. दिस इज जाइलम वेसल. Xylem vessel is pipes put one on another, एक के ऊपर एक रखे हुए pipes, ठीक है. ऐसे बहुत सारे pipes होते हैं, पूरा bundle होता है चारों तरफ से, like straw, पानी पीने की, juice पीने की straw होती है, वैसे बहुत सारे bundle, वैसे बहुत सारे pipes रखे होते हैं एक के ऊपर एक, और ये pipes ऐसे ऊपर तक होते हैं. Now what will happen? Cell number 4 से water will go into, let us say cell number 5. From cell number 5 water will go into xylem. कहाँ जाएगा वाटर? जाइलम में जाएगा. ये देखो, जाइलम में वाटर गया. वाटर अपने आप नहीं गया, वाटर को पुश किया. दिस ग्रीन ड्रॉपलेट, ये जो ग्रीन कलर का बनाया मैंने, इट इज अ वाटर ड्रॉपलेट. सो इट इज सेल नंबर 1. अच्छा, व्हाट विल हैपन टू सेल नंबर 1 व्हेन इट पुशेस वाटर इनटू सेल नंबर 2? अगेन सेल नंबर 1 विल अब्सॉर्ब वाटर, फिर से वाटर अब्सॉर्ब करेगा. फिर सेल नंबर 2 का वाटर जब 3 में जाएगा, तो सेल नंबर 1 का वाटर 2 में जाएगा, 2 का वाटर 3 में जाएगा, 3 का 4, वाटर आगे आगे बढ़ता रहेगा, इधर से और अब्सॉर्ब करेगा. और ये अब्सॉर्प्शन होते रहेगा कब तक? जब तक यहाँ एक प्रेशर बिल्डअप ना हो जाए. एंड रिमेंबर, दिस इज ड्यूरिंग द नाइट टाइम. ड्यूरिंग नाइट, या सिंपली हम ऐसा बोलते हैं, रूम प्रेशर takes place during daytime as well as during night time. Lekin when stomata are closed, stomata open hone se kya hota tha?
अगर स्टोमेटा ओपन होता तो वाटर ऊपर जाता था और इवेपोरेट हो जाता था, लेकिन सिंस द स्टोमेटा इज क्लोज्ड, सिंस द स्टोमेटा इज क्लोज्ड, दिस वाटर विच इज मूविंग फर्दर एंड फर्दर विल क्रिएट, एक ग्रीन ड्रॉपलेट दिखा उसके ऊपर मैं एक रेड ड्रॉपलेट बना देता हूँ, ये रेड वाला, ठीक है, देन अनदर कलर, वन इज पर्पल ड्रॉपलेट, I will use those same colors again and again. Then there will be green droplet, red droplet, purple droplet, then green, then red, purple. Time consuming, green, red, purple. So this is how water pressure will be built, will build up. Water goes from cell number 1 to cell number 2, cell number 2 to cell number 3, cell number 3 to cell number 4, 5, and the water goes into the xylem. And there is a constant push. Remember, the water is being pushed. Each cell is pushing water into next cell. So because of this, if they keep on pushing the water, if they keep on pushing the water into the xylem, some pressure will be built up. This water, due to gravitational force, want to come down, and here the water entering into the cells is exerting pressure from below, and the direction of this pressure is upwards. Root pressure, it is exerting water, it is exerting the incoming water is exerting pressure on the water droplets which are above, and in this way they are trying to push the water. But you know, gravitational, they are pushing the water against the gravitational force. That's why this push, this upward pressure will not be able to carry water to the tip of the tallest plants. This root pressure, what is root pressure? Pressure exerted by one cell on another cell, pressure exerted by other cells on cell number 1 to push water into cell number 2. Then pressure exerted by other cells on cell number 2 to push water into cell number 3. Pressure exerted by all the cells on cell number 3 so that cell number 3 will push water into cell number 4. So in this way, each cell will push water into the next cell. So what is root pressure? It is the pressure created due to the forward push received by water, and because of which the water goes into the xylem. वैसे हमारी टेक्सटबुक में इसका कोई डेफिनेशन नहीं दिया हुआ है, हम ऐसे बनाने का कोशिश कर रहे थे. सो दिस इज रूट प्रेशर. रूट में वाटर प्रेशर से ऊपर जाना चाहता है, प्रेशर एक्सर्ट कर रहे हैं. स्टोमेटा आर क्लोज, स्टोमेटा बंद है, या तो इट इज नाइट टाइम, या अगर ये डे टाइम भी है तो स्टोमेटा क्लोज है, और इस समय वाटर ऊपर जबरदस्ती पुश करना पड़ रहा है, प्रेशर से वाटर को ऊपर भेजा जा रहा है. सो दिस इज कॉल्ड रूट प्रेशर, एंड रूट प्रेशर इज एबल टू टेक वाटर ओनली अप टू सर्टेन सेंटीमीटर्स. वाटर कैन राइज, वाटर कैन बी पुश्ड अप ड्यू टू रूट प्रेशर only up to a few centimeters, only up to a few centimeters or inches, or a few inches. Root pressure works during day as well as during night. When stomata are closed, when stomata are closed.
root pressure is helpful in root pressure can lift up water, up to certain centimeters, up to some centimeters in herbs and shrubs only. Water can rise only up to a few centimeters, so this is useful in only herbs and some shrubs. What are shrubs? Shrubs are those plants which have a short height and they start branching from the very base. Shrub ka example kya hai? Orange plant. Orange plant is the example of shrub. Shrub wo plants hote hai jo choti height se jinke branches nikalna chalu ho jate hai. Such plants are called shrubs. And herbs, you know what herbs are. ठीक है? So herbs and shrubs में ज़्यादा, see this is a few centimeters. कितने level तक water चढ़ा? Few centimeters तक. Above ground. Few centimeter above ground. And we can even measure this pressure. हम ये प्रेशर गिन भी सकते हैं. इट इज नॉट वेरी हाई, द प्रेशर इज वेरी लो. व्हाट वी कैन डू इज वी कैन टेक अ नाइफ, एक अच्छा तेज धार वाला चाकू ले सकते हैं और उस चाकू से इस प्लांट की स्टेम को यहां से काट दो, व्हाट वी आर डूइंग इज कट द स्टेम a few centimeter above the ground. Ground के ऊपर से कुछ सेंटीमीटर ऊपर से इसको काट देना है. So what will we see? We will see water coming out. This is the water oozing out. Oozing out means coming out. Coming out with some pressure, and that pressure is very low. This very small pressure is called root pressure. The pressure exerted by the water from the downward direction to towards the upward direction on water and which makes a column of water is root pressure. And due to root pressure, water rises up to certain centimeters or certain inches. Understood? I hope you understood what root pressure is. एक बार उसका recap देखो short में फिर से. This is the root hair. Root के जो cells हैं, root hair के जो cells हैं, root hair समझते हैं सबसे पहली बात आपको. Have you seen a carrot? गाजर देखे आपने? गाजर itself is a root. Carrot itself is a root. लेकिन carrot के ऊपर white color के बाल लगे रहते, white hair. है ना? और मूली के ऊपर भी व्हाइट कलर के बाल लगे रहते. सो दोज आर रूट हेयर, सेकेंडरी रूट्स. गाजर या मूली वो खुद रूट है और उसके ऊपर जो बाल लगे रहते वो रूट हेयर्स है. तो ये रूट हेयर को मैग्नीफाई करके बनाया मैंने. द रूट हेयर हैज अ लार्ज नंबर ऑफ सेल्स, बहुत सारे सेल्स होते हैं. सेल्स में सॉल्ट ज्यादा है, बाहर में पानी ज्यादा है, तो ये वाटर अब्सॉर्ब करेंगे. वाटर विल मूव इन टू सेल नंबर वन. सेल नंबर वन में वाटर गया, इट विल सेल नंबर वन फूलेगा, इट विल एक्सर्ट प्रेशर ऑन सराउंडिंग सेल, सराउंडिंग सेल उस पर प्रेशर डालेंगे और ये प्रेशर की वजह से वाटर की विल गो फ्रॉम फर्स्ट सेल टू सेकंड सेल. सेकंड सेल भी प्रेशर से पानी थर्ड सेल में डालेगा, थर्ड सेल फूल जाएगा तो सब पे आजू बाजू वाले पे प्रेशर डालेगा, आजू बाजू के सेल नंबर थ्री पर प्रेशर डालेंगे तो वाटर विल गो इनटू सेल नंबर फोर. ऐसा करते करते वाटर ये जाइलम में जाएगा, जाइलम के ट्यूब में जाना चालू होगा. फिर वन बाय वन एक बूंद, दो बूंद, तीन बूंद, चार बूंद, पांच बूंद, ऐसा करते करते वाटर ऊपर जाएगा और प्रेशर और ज्यादा प्रेशर एक्सर्ट करना पड़ेगा क्योंकि दिस वाटर वांट्स टू कम डाउन ड्यू टू ग्रेविटेशनल फोर्स.
लेकिन ये सेल को अपना प्रेशर एग्जर्ट करना पड़ेगा, प्रेशर से वाटर को ऊपर पुश करना पड़ेगा. सो द अपवर्ड पुश रिसीव्ड बाय वाटर इन द साइलम, द पुश विच इज एग्जर्टेड बाय द सेल्स इज कॉल्ड रूट प्रेशर. ठीक है, अब यार रूट प्रेशर से क्या होता है, हमने स्टेम को फ्यू इंचेस फ्यू सेंटीमीटर ऊपर से काट दिए, स्टेम को काट दिए, तो हमको क्या दिखाई दे रहा है, जाइलम के अंदर से थोड़ा थोड़ा पानी निकल रहा है, वाटर इज ऊजिंग आउट, पानी बाहर निकल रहा है. और जितने प्रेशर से ये पानी बाहर निकल रहा है उसको बोलते हैं रूट प्रेशर. एंड दिस प्रेशर इज वेरी लो, इस प्रेशर से ज्यादा ऊंचे प्लांट्स में पानी ऊपर नहीं चढ़ सकता, बस कुछ सेंटीमीटर ऊपर तक ही पानी चढ़ता है. रूट प्रेशर कब काम करता है, ड्यूरिंग डे टाइम एज वेल एज ड्यूरिंग नाइट टाइम. बस कंडीशन क्या है, जब स्टोमेटा बंद होते हैं तब रूट प्रेशर काम करता है. और रिमेंबर, अगर स्टोमेटा खुल गए तो उसको रूट प्रेशर वर्ड यूज करना अच्छा नहीं होगा, क्योंकि फिर प्रेशर ज्यादा रहेगा ही नहीं. अगर वाटर स्टोमेटा में से भाग जाए तो यहाँ प्रेशर ही नहीं बिल्डअप होगा, ये पानी ऊपर ऊपर जा रहा है, यहाँ प्रेशर जमा होना ना, प्रेशर एक हर वाटर पे ऊपर ऊपर प्रेशर से धक्का मारना पड़ रहा है, हेवी प्रेशर लगाकर ऊपर धक्का मारना पड़ रहा है, अदरवाइज वाटर ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण नीचे आना चाहता है. ठीक है, सो रूट प्रेशर कब काम करता है, ड्यूरिंग डे टाइम एज वेल एज ड्यूरिंग नाइट टाइम. फिर उसके बाद सेकेंड पार्ट ऑफ दिस प्रोसेस ऑफ वाटर राइजिंग अप इज ट्रांसपीरेशन पुल. द सेकेंड कॉन्सेप्ट इज ट्रांसपीरेशन पुल. वीडियो पॉज करके नोट डाउन कर लिया करो इफ यू वॉन्ट टू मेक नोट्स. नंबर टू इज ट्रांसपीरेशन पुल, ट्रांसपीरेशन पुल. ठीक है, सी व्हाट ट्रांसपीरेशन पुल इज, यू नो व्हाट ट्रांसपीरेशन इज. व्हाट इज ट्रांसपीरेशन, द लॉस ऑफ वाटर फ्रॉम द स्टोमेटा इन द फॉर्म ऑफ वाटर वेपर्स, द लॉस ऑफ वाटर इन द फॉर्म ऑफ वाटर वेपर्स फ्रॉम द स्टोमेटा ऑफ द प्लांट्स इज कॉल्ड ट्रांसपीरेशन. जिस तरह हमको परस्पिरेशन होता है, पसीना आता है, वैसे प्लांट्स को भी पसीना आता है और वो पसीना इवेपोरेट होकर प्लांट्स को कूलिंग देता है, ट्रांसपीरेशन कॉजेस कूलिंग. सो दिस इज ट्रांसपीरेशन. अब यहाँ पुल वर्ड आ रहा है, यहाँ पर क्या वर्ड आ रहा था, पुश, और यहाँ वर्ड आ रहा है पुल. सो हमारी बुक में डिटेल में नहीं दिया है ट्रांसपीरेशन पुल के अलावा एक दो कॉन्सेप्ट और है यहाँ पर, कोहेसिव फोर्स वो सब समझाओ या नहीं समझाओ, नहीं समझाता हूँ क्योंकि टेक्स्ट बुक में दिया नहीं है तो बहुत डिटेल में समझा के फायदा भी नहीं है. अदरवाइज मैं आपको कोहेसिव एंड अडहेसिव फोर्स समझाता था क्या होते, कैपिलैरिटी भी समझाता था क्या होता है, समझाना चाहिए या नहीं चाहिए, समझा देता हूँ शॉर्ट में. सी यू हैव टेकन अ पेंट ब्रश, इसमें से भी कोहेसिव फोर्स, कोहेसिव फोर्स क्या होता है ये समझो, द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन. ओवरडोज तो नहीं हो जाएगा सिलेबस के बाहर का पढ़ेंगे तो, समझाऊं या नहीं समझाऊं, ठीक है समझा देते. द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द मॉलिक्यूल्स ऑफ द सेम सब्सटेंस बिगिन, the force of attraction between the molecules of the same substance is called cohesive force. Example, one water drop attracts another nearby water drop. It's a practical example. There is a force of attraction between water molecules. एक वाटर मॉलिक्यूल दूसरे वाटर मॉलिक्यूल को अट्रैक्ट करता है. फॉर एग्जांपल, आपने एक बकेट में पानी लिया और जूडो कराटे की तरह आपने हाथ मार दिया और पानी के दो पार्ट्स कर दिए, आधा पानी इधर आधा इधर. व्हाट विल हैपन आफ्टर यू रिमूव योर हैंड, आपने अपना हाथ हटा लिया तो पानी क्या होगा, फिर से मिल जाएगा,
पानी फिर से मिल गया, क्यों? क्योंकि पानी के मॉलिक्यूल्स में आपस में अट्रैक्शन होता है, क्यों होता है? क्योंकि वाटर इज H2O एंड H2O का मतलब H पॉजिटिव, O नेगेटिव, H पॉजिटिव, दिस इज वाटर, पॉजिटिव डबल नेगेटिव पॉजिटिव। अब वाटर अगर है ये O डबल नेगेटिव, H पॉजिटिव, H पॉजिटिव, दिस O ऑक्सीजन मॉलिक्यूल विल अट्रैक्ट दिस हाइड्रोजन मॉलिक्यूल, ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। इफ दिस इज H प्लस O डबल माइनस H प्लस, दिस ऑक्सीजन एटम विल अट्रैक्ट दिस हाइड्रोजन एटम एंड इन दिस वे ये वाटर मॉलिक्यूल और ये वाटर मॉलिक्यूल में अट्रैक्शन आ गया, ये वाटर मॉलिक्यूल में और ये वाटर मॉलिक्यूल में अट्रैक्शन आ गया। तो एक का नेगेटिव ऑक्सीजन दूसरे के पॉजिटिव हाइड्रोजन को अट्रैक्ट करता है। और इसका प्रैक्टिकल एग्जांपल क्या है, यू टेक अ पेंट ब्रश, यू टेक अ पेंट ब्रश और पेंट ब्रश न्यू वाला, नया वाला, टेक अ पेंट ब्रश, न्यू पेंट ब्रश, टेक अ न्यू पेंट ब्रश, इट विल हैव हेयर्स लाइक दिस, उसके नए बाल होंगे ब्रश के, ऐसे बाल होंगे, है ना। नाउ व्हाट यू हैव टू डू इज, ये पेंट ब्रश को जो दीवार में पेंट मारने वाला ब्रश है इसको पानी में डुबाओ और पानी में डुबा के बाहर निकालो, तो क्या होगा, आफ्टर सम टाइम, आफ्टर डिपिंग इन वॉटर क्या हो जाएगा, दिस विल बी द ब्रश एंड दिस विल बी द हेयर, ये क्या हो गया, ऑल द हेयर्स स्टिक टू ईच अदर, ये पेंट का जो ब्रश था जिसके बाल दूर दूर थे थोड़े, हमने पानी में डुबाया तो देखा कि बालों की चोटी बन गई, चिपक गए बाल एक दूसरे को, ये बाल एक दूसरे, ब्रश के जो बाल थे वो एक दूसरे को कैसे चिपक गए, आप अपने हेयर, गर्ल्स लोग अपने बालों पे भी प्रैक्टिकल कर सकते, अपनी चोटी लो उसके बाल दूर दूर रखो और पानी में से डुबा कर निकालो, तो देखो चोटी ना पूरी चिपक जाएंगी, बाल चोटी के बाल एक साथ चिपक जाएंगे, क्यों चिपक गए, पहले तो नहीं चिपक रहे थे, पहले भी बाल थे वो दूर दूर थे ऐसे, लेकिन पानी में डुबाए तो चिपक गए, क्योंकि एक बाल पे लगा हुआ पानी और दूसरे बाल पे लगा हुआ पानी, इस पे पानी का एक बूंद है, ये हेयर पे वाटर का सेकंड ड्रॉपलेट है, ये दोनों ड्रॉपलेट्स एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे और ये दोनों ड्रॉपलेट्स चिपक जाएंगे, उसके कारण बाल भी चिपक जाएंगे, इस तरह पूरे बाल चिपक गए। वो बाल क्यों चिपक गए, क्योंकि पानी आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहा था, तो वाटर ने अट्रैक्ट कर रहे, वाटर अट्रैक्ट करने के कारण बाल भी अट्रैक्ट हो गए, अंडरस्टूड। तो इसको बोलते हैं कोहेसिव फोर्स। अब कोहेसिव फोर्स का मतलब क्या है, वाटर जब जाइलम में से ऊपर ऊपर चढ़ रहा तो ऊपर वाला बूंद पानी का ड्रॉप, ऊपर वाला वाटर ड्रॉप नीचे वाले वाटर ड्रॉप को अट्रैक्ट करता है, नीचे वाला वाटर ड्रॉप उसके नीचे वाले वाटर ड्रॉप को अट्रैक्ट करता है, उसका नीचे वाला वाटर ड्रॉप उसके नीचे वाले वाटर ड्रॉप को अट्रैक्ट करता है। तो इस तरह से क्या होता है, ड्रॉप नंबर 1, 2, 3, 4, 5 फिफ्थ वाला ड्रॉप फोर्थ वाले ड्रॉप को अट्रैक्ट कर रहा है, कैसे, कोहेसिव फोर्स से, फोर्थ वाला ड्रॉप थर्ड वाले ड्रॉप को अट्रैक्ट कर रहा है, थर्ड वाला ड्रॉप सेकंड वाले ड्रॉप को अट्रैक्ट कर रहा है, सेकंड वाला ड्रॉप फर्स्ट वाले ड्रॉप को अट्रैक्ट कर रहा है, तो सब ड्रॉप्स एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं बाय कोहेसिव फोर्स। बात समझ में, कोहेसिव फोर्स क्या होता है, हर पानी का बूंद दूसरे पानी के बूंद को अट्रैक्ट करता है और इस तरह वो उसको ऊपर खींचने में हेल्प करता है, इसी से पानी ऊपर चढ़ने में मदद होती है, लेकिन ये अट्रैक्शन बहुत ज्यादा नहीं होता, कोहेसिव फोर्स इज नॉट वेरी हाई। उसके बाद दूसरा एक फोर्स आता है जिसका नाम है अडेसिव फोर्स। कोहेसिव एंड अडेसिव फोर्सेस आर नॉट गिवन इन द टेक्स्ट बुक। अडेसिव फोर्स, इसका डेफिनेशन क्या है, द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन मॉलिक्यूल्स ऑफ टू डिफरेंट सब्सटेंसेस इज कॉल्ड अडेसिव फोर्स। अगर आपका फिंगर, आपके फिंगर पे आपने फेविक्विक लगाया और फेविक्विक लगा हुआ फिंगर अगर डस्टर को चिपका दिया तो आपका फिंगर और डस्टर चिपक जाएगा,
है ना, ये फिंगर और डस्टर चिपक गया या फेविक्विक और डस्टर चिपक गया तो उसको बोलते हैं एडहेसिव फोर्स। दो अलग अलग चीजें एक दूसरे से अट्रैक्ट हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ लिखा 1, 2, 3, 4, 5, ये क्या है, इस पर जो लिखा मैंने क्या, इंक मॉलिक्यूल्स, INK इंक, इंक मॉलिक्यूल्स। और ये क्या है, बोर्ड मॉलिक्यूल्स, बोर्ड की सरफेस के मॉलिक्यूल्स है, बोर्ड के सरफेस के मॉलिक्यूल्स पर इंक मॉलिक्यूल चिपक गए। अब मैं इसको फूंक मारता हूं तो क्या हुआ, ये 1 गिर जाना चाहिए था, 2 गिर जाना चाहिए था, 3 गिर जाना चाहिए था, 4 नीचे गिर जाना चाहिए था, 5 नीचे गिर जाना चाहिए था, पूरे अगर मैं यहाँ स्टार बनाता तो ये स्टार नीचे गिर जाना चाहिए था, तारे जमीन पर हो जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं होता। क्यों? क्योंकि ये इंक के मॉलिक्यूल्स बोर्ड के सरफेस के मॉलिक्यूल्स से चिपक गए। कौन से फोर्स से? एडहेसिव फोर्स से। फेविकॉल के बॉटल पे लिखा रहता एडहेसिव गम, है ना, तो एडहेसिव टेप भी जो रहता है, सेलो टेप बोलते बहुत से लोग, कोई लोग बोलते एडहेसिव टेप नोट चिपकाने का, तो एडहेसिव फोर्स है ना, दो अलग अलग चीजें अगर आपस में चिपकती है तो उनको चिपकाने वाला फोर्स होता है एडहेसिव फोर्स। अब प्लांट्स में एडहेसिव फोर्स कहाँ से आ गया, तो अगर ये जाइलम है, इफ दिस इज द जाइलम वेसल, ये जाइलम का ट्यूब है, तो ये वाटर ड्रॉप नंबर 5 को ये अट्रैक्ट करता है इधर, जाइलम का मॉलिक्यूल लिग्निन, जाइलम का मॉलिक्यूल और वाटर मॉलिक्यूल में भी आपस में अट्रैक्शन है, ये वाला इसको अट्रैक्ट कर रहा है, मतलब ये अट्रैक्शन, एग्जांपल क्या देंगे इसमें, अट्रैक्शन बिटवीन अपवर्ड जाइलम मॉलिक्यूल्स एंड वाटर मॉलिक्यूल्स। वाटर मॉलिक्यूल और साइलेंट मॉलिक्यूल्स में भी आपस में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, ये इसको बोलते हैं कोहेसिव फोर्स, इसको बोलते हैं एडहेसिव फोर्स। अब एक थर्ड एक और कॉन्सेप्ट है, तो ये तीनों भी कॉन्सेप्ट अपनी बुक में नहीं दिए, फिर हम समझेंगे ट्रांसपिरेशन पूल क्या होता है। सी कैपिलैरिटी, मतलब सपोज यू हैव टेकन अ बीकर एंड द बीकर कंटेन्स वाटर, अब इस बीकर में क्या करो, अपने आप एक छोटी सी इस बीकर में, देयर इज वाटर इन दिस बीकर, इन दिस बीकर देयर इज वाटर और एनी अदर लिक्विड, और इसमें छोटा सा पाइप, छोटा सा ट्यूब डुबा दो, छोटा सा ट्यूब और एक बड़ी डायमीटर वाला ट्यूब डुबा दो, व्हाट विल हैपन, जैसे आप कोई ट्यूब को पानी में डुबाते हो आपके पास पेन की रिफिल होती है ना, जेल पेन की रिफिल थोड़ी ज्यादा डायमीटर वाली, उसका पॉइंट निकाल दो लिखने वाला और उसको पानी में डुबा दो, एम्प्टी एम्प्टी जेल वाली रिफिल को, व्हाट विल हैपन, वाटर अपने आप ही यहां तक चढ़ जाता हाइट तक, वाटर विल राइज टू अ सर्टेन हाइट ऑटोमेटिकली, और जो ज्यादा ट्यूब होता है जिसका डायमीटर ज्यादा होता है उसमें वाटर का हाइट कम रहता है, इसमें वाटर थोड़े सेंटीमीटर्स तक ऊपर है, इसमें ज्यादा सेंटीमीटर्स तक ऊपर है, डायमीटर कम है इसका, डायमीटर ट्यूब नंबर 1 का डायमीटर कम है तो वाटर का लेवल ज्यादा है, ट्यूब नंबर 2 का वाटर डायमीटर ज्यादा है तो वाटर लेवल कम है, लेकिन ये वाटर क्यों चढ़ा, क्योंकि यहां पर आ रहा था एयर प्रेशर, दूसरी चीजों का प्रेशर, एंड वाटर डिड नॉट हैव एनी प्लेस, पानी को भागने के लिए कोई और जगह नहीं थी तो पानी इसमें घुस जाता है, पानी को भागने की जगह नहीं होती, ऊपर से प्रेशर आता है, पानी पर प्रेशर आ रहा था ऊपर से और वो प्रेशर को बैलेंस करने के लिए वाटर ट्यूब में चढ़ जाता है, अपने आप, किसी ने उसको खींचा नहीं, किसी ने फूंक नहीं मारा, कुछ नहीं, वाटर अपने आप ऊपर चढ़ जाता है, और यही कैपिलैरिटी, कैपिलरी एक्शन के कारण टॉवेल काम करता है, हम अपना मुंह पोछते हैं तो उसमें जो होल्स होते हैं उसमें बारीक बारीक पाइप्स होते हैं, वो पाइप्स में पानी चढ़ जाता है, ऐसा ही टिश्यू पेपर भी ऐसा ही काम करता है कि हम अपना हाथ पोछते तो टिश्यू पेपर के छोटे छोटे पाइप्स होते, होल्स बने होते, वो होल्स में पानी घुस जाता है, ठीक है, ब्लॉटिंग पेपर जो इंक मिटाने का होता है वो भी ऐसे ही काम करता है, खेत में हल चलाते उसमें भी बहुत छोटी छोटी पाइप बन जाते हैं, अर्थ का वाटर ऊपर आता है, दिस इज कॉल्ड कैपिलरी एक्शन, ठीक है। सो कैपिलैरिटी का डेफिनेशन वगैरह नहीं लिखते अपन, है ना, बिकॉज इट इज नॉट इन सिलेबस, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। सो वन इज कोहेसिव फोर्स, एडहेसिव फोर्स एंड
कैपिलैरिटी, सी वाला मैंने शॉर्ट में सिर्फ लिख दिया कैपिलैरिटी। ये तीनों भी पॉइंट्स, कोहेसिव फोर्स, एडहेसिव फोर्स एंड कैपिलैरिटी, दीज आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द अपवर्ड मूवमेंट ऑफ वाटर, बट दे आर नॉट गिवन इन आवर सिलेबस। हमारे सिलेबस में क्या दिया है? ट्रांसपीरेशन पुल। अब मैं आपको समझाता हूं ट्रांसपीरेशन पुल क्या है। Why is it called pull? You know very well, जहां पर भी वैक्यूम होता है वहां प्रेशर कम होता है और कोई भी चीज वैक्यूम की तरफ खींची चली जाती है। Do you know how vacuum cleaner works? क्या आपको मालूम है वैक्यूम पंप कैसे काम करता है? Do you know how a vacuum pump functions? वो क्या करता है, वो जो पाइप है वैक्यूम क्लीनर का जो पाइप होता है उसमें की पूरी एयर सक कर लेता है, और वहां की एयर सक कर लेता तो पाइप में क्या हो जाता है, पाइप में वैक्यूम क्रिएट हो जाता है, एम्प्टी स्पेस क्रिएट हो जाती है, वहां की एयर गायब हो जाती है, और जहां पर भी वैक्यूम आ गया खाली जगह हो गई वहां पर कोई कचरा या दूसरी चीज आकर उस स्पेस को फिल अप कर देती है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आपको जूस पीना है, दिस इज अ ग्लास और जूस यहां तक भरा हुआ है और ये है स्ट्रॉ, दिस इज द स्ट्रॉ, स्ट्रॉ में जूस यहां तक आ गया ड्यू टू कैपिलैरिटी, कैपिलैरिटी के कारण यहां तक आ गया, और यहां पर क्या है, एयर। व्हाट इज इट, इट इज एयर। अब आपको ये जूस आपके मुंह में आना चाहिए, आप चाहते हो कि ये जूस आपके मुंह में आना चाहिए, तो आप यहां पर क्या करते, आर यू सक द एयर, you suck the air to create vacuum। यहां पर आप यहां की एयर पहले चूस लेते हो, जैसे आपने वहां की एयर चूस ली है तो यहां पर क्या हुआ, वैक्यूम क्रिएट होगा, ठीक है। जैसे यहां वैक्यूम क्रिएट होगा तो यहां का प्रेशर कैसा होगा, कम। वैक्यूम क्रिएट होने से यहां प्रेशर क्रिएट होगा, प्रेशर कम होगा, यहां प्रेशर कम हो गया और यहां पर लिक्विड का प्रेशर ज्यादा है, सो इट विल राइज अप, है ना। ये जूस जैसे आपने एयर को सक कर लिया यहां पर वैक्यूम क्रिएट हो गया पाइप में, और स्ट्रॉ के अंदर वैक्यूम क्रिएट हो गया मतलब एयर का प्रेशर कम हो गया, और प्रेशर को फिल अप करने के लिए वैक्यूम पंप भी तो ऐसे ही करता, वहां पर वैक्यूम क्रिएट कर देता और फिर वो धूल कचरे को कैच कर लेता, तो यहां भी वैक्यूम होगा तो वैक्यूम किसको कैच कर लेगा, वैक्यूम कैच कर लेगा इस जूस को। इसी तरह सक्शन पुल भी वही वैसे ही काम करता, बट ट्रांसपीरेशन काम करता है ड्यूरिंग डे टाइम ओनली, व्हेन स्टोमेक आर ओपन। कैसे, सो सी दिस इज अ प्लांट, ये ग्राउंड लेवल है, दिस इज द रूट ऑफ अ प्लांट, ये रूट ऑफ अ प्लांट है, ठीक है। फिर यहां से चालू होता है जाइलम, ऐसा ये ब्रांच है ट्री की, यहां पर भी है, देयर इज अ लीफ हियर, देयर इज अ लीफ हियर, खतरनाक लीफ, दिस एंड नाउ दिस जाइलम वेसल like a straw, what will this xylem vessel do? ये xylem vessel क्या करेगा, आगे जाके पता आपको इसकी भी branches हो जाती है, थोड़ा ऊपर जाएगा and ये xylem यहाँ जाएगा, यहाँ जाएगा, और यहाँ पर क्या है, here is stomata, these are stomata, यहां स्टोमेटा है, ये वाटर ऊपर जाएगा, ड्यू टू रूट प्रेशर वाटर विल राइज अप टू सम सेंटीमीटर्स, रूट प्रेशर से थोड़ा ऊपर वाटर जाएगा, कोहेसिव फोर्स के कारण भी थोड़ा वाटर ऊपर जाएगा, एडहेसिव फोर्स के कारण भी थोड़ा वाटर ऊपर जाएगा, लेकिन उसके बाद क्या होगा, यहां इवेपोरेशन होगा स्टोमेटा में, आपको मालूम है व्हाट हैपेंस, स्टोमेटा में वाटर ड्रॉपलेट्स आके जमा हो जाते एंड दे गेट इवेपोरेटेड। जैसे ही यहां का वाटर ड्रॉपलेट इवेपोरेट हुआ तो वहां पर क्या हुआ, एम्प्टी स्पेस,
और एम्प्टी स्पेस मतलब वैक्यूम, और वैक्यूम क्या करेगा, वो बाजू के ड्रॉप को खींचेगा। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, देयर इज अ सोफा, किसी डॉक्टर के दवाखाने में आप गए और वहां पर सोफा रखा हुआ है, बड़ा बहुत लंबा सोफा रखा है, और सोफा पर 10 पेशेंट्स बैठे हैं। हाउ मेनी पेशेंट्स आर सिटिंग ऑन द सोफा? 10 पेशेंट्स। देन द डॉक्टर रिंग्स अ बेल एंड ही सेज, पेशेंट नंबर 1 कम इनटू द केबिन। एज सून एज पेशेंट नंबर 1 गोज इनटू द केबिन, द स्पेस वेयर द प्लेस वेयर द फर्स्ट पेशेंट वॉज सिटिंग बिकम्स एम्प्टी। जैसे ही पेशेंट नंबर 1 केबिन में जाता है डॉक्टर के, तो पेशेंट नंबर 1 जिस जगह बैठा था सोफा पे, वो जगह खाली हो जाती। तो पेशेंट नंबर 2 क्या करता है आपको मालूम है? पेशेंट नंबर 2 पेशेंट नंबर 1 की जगह पे जाके बैठ जाता। पेशेंट नंबर 3 क्या करता? सेकंड वाले की जगह पे बैठ जाता। पेशेंट नंबर 4 क्या करता? थर्ड वाले की जगह पे सरक जाता। ऑल द पेशेंट्स मूव टू वन साइड, सब पेशेंट्स एक एक नंबर से सरक जाते। फिर जब पेशेंट नंबर 2 को बुलावा आएगा डॉक्टर की तरफ से, तो पेशेंट नंबर 2 कैबिन में जाएगा, तो पेशेंट नंबर 3 क्या करेगा, बाजू में सरक जाएगा। पेशेंट नंबर 4 3 की तरफ सरक जाएगा, 5 वाला 4 की तरफ सरक जाएगा, 6 वाला 5 वाले की तरफ सरक जाएगा, 7 वाला 6 वाले की तरफ सरक जाएगा। इस तरह आगे आगे बढ़ेंगे। तो सिमिलरली यहाँ पर भी क्या होता है, जैसे जैसे एक एक वाटर मॉलिक्यूल, एक एक वाटर ड्रॉपलेट या एक एक वाटर ड्रॉप इवेपोरेट होता है, तो इट क्रिएट्स वैक्यूम, वहां खाली जगह हो जाती। एंड नेचर डज नॉट लाइक वैक्यूम, नेचर को खाली जगह पसंद नहीं है। जहां भी वैक्यूम है वहां प्रेशर कम हो जाता, जैसे प्रेशर कम हो जाता तो दूसरा बूंद वहां चला जाता, दूसरा वाटर ड्रॉपलेट वाटर ड्रॉप इवेपोरेट होता तो थर्ड वाला वाटर ड्रॉप आ जाता, फर्स्ट इवेपोरेट हो गया तो सेकंड वाला फर्स्ट की जगह आ जाता, थर्ड वाला सेकंड की जगह आ जाता, फोर्थ वाला थर्ड की जगह आ जाता, फिफ्थ वाला फोर्थ की जगह आ जाता। इस तरह एक एक वाटर ड्रॉप सरकते सरकते जाता है, और जितना वाटर इवेपोरेट होते जाएगा उतना उतना ये वाटर ऊपर चढ़ेगा, क्योंकि एक एक वाटर के एक एक ड्रॉप के इवेपोरेट होने से वहां क्या क्रिएट हो जाता है, वैक्यूम क्रिएट हो जाता है, एम्प्टी स्पेस क्रिएट हो जाती है। और वो एम्प्टी स्पेस को फिल करने के लिए सब वाटर ड्रॉप्स एक एक आगे सरकते सरकते जाते हैं, और जितना ये आगे आगे सरकते जाएंगे उतना इधर से जगह बनेगी, तो इधर उतना ज्यादा वाटर और रूट्स क्या करेंगे, उतना ज्यादा वाटर अब्सॉर्ब करेंगे। यानी जितना ज्यादा ट्रांसपीरेशन होगा उतना ज्यादा वाटर का अब्सॉर्प्शन भी होगा, ठीक है। तो इसीलिए इसको ट्रांसपीरेशन पुल कहते हैं, क्योंकि यहाँ के पास वाटर ड्रॉपलेट्स अगर इवेपोरेट हो गए तो दूसरे को पुल करता है, बोलता तू आ जा, एक खाली होगा। पेशेंट नंबर 2 चला, पेशेंट नंबर 1 चला गया, तो पेशेंट नंबर 1-2 को सेकंड पेशेंट को बोलता तू मेरी जगह आ जा, पेशेंट नंबर 2 फिर 3 को बोलता तू मेरी जगह सरक जा, फिर पेशेंट नंबर 3 फोर्थ वाले को बोलता तू मेरी जगह सरक जा, एक एक पेशेंट आगे आगे सरकता है। तो इस तरह यहाँ पर एक वाटर कॉलम क्रिएट हो जाता है, एक सक्शन फोर्स क्रिएट हो जाता है। जैसे हम जूस को सक करके ऊपर ऊपर खींचते हैं, वैसे पानी भी ऊपर ऊपर खींचा जाता है, और ड्यू टू ट्रांसपीरेशन वाटर राइजेस टू द टिप ऑफ इवन द टॉलेस्ट ट्रीज। नारियल पानी पीते अपन लोग गर्मी के मौसम में, तो नारियल के अंदर पानी कहाँ से आ गया, ये इतना अर्थ का वाटर ऊपर तक खींचा हुआ है, देयर इज नो मोटर पंप, बिना मोटर पंप के इतने ऊपर तक पानी चढ़ गया। नारियल के अंदर, नारियल का पेड़ कितना बड़ा होता है, उसके अंदर पानी चला गया कोकोनट ट्री में, तो इतने ऊंचाई तक पानी क्यों चढ़ा, बिकॉज ऑफ ट्रांसपीरेशन पुल, ठीक है। सो रूट प्रेशर के कारण फ्यू सेंटीमीटर फ्यू इंचेस तक वाटर चढ़ता है, और ट्रांसपीरेशन पुल के कारण वाटर बहुत ऊपर चलता है। ट्रांसपीरेशन पुल ओनली डे टाइम में काम करता है, क्योंकि जब स्टोमेटा खुले होते हैं ट्रांसपीरेशन हो रहा है जब, और रूट प्रेशर डे एंड नाइट दोनों समय काम करता है, ठीक है। आई होप यू अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट। इफ यू हैव एनी डाउट और एनी डिफिकल्टी, कॉन्टैक्ट मी ऑन माई व्हाट्सएप नंबर, आई विल एक्सप्लेन वट एवर यू फाइंड डिफिकल्ट, आई विल हेल्प यू इन सॉल्विंग योर डिफिकल्टीज, ठीक है। वी आर ऑलवेज रेडी टू हेल्प यू, बस यू हैव टू स्टडी हार्ड। स्कूल में भी जो पढ़ा रहे हैं उसको भी अच्छे से पढ़ो, हम लोग जो पढ़ा रहे हैं उसको भी अच्छे से समझने की कोशिश करो, और अपना अच्छा रिजल्ट बनाने की तैयारी करो। वी हैव टू एम फॉर फुल 100 मार्क्स, ठीक है, इंटरनल मिला के फुल 100 की तैयारी करना है।